चले जी सब अपने हाथ उठाए, चर्च अपने हाथ उठाओ खुदावंत के सामने। अज नूरो नूर सियालकोट शहर हो गया। अज नूरो नूर सियालकोट शहर हो गया। सानू रब के मुंडे नाल हो गया, सानू रब के मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू रब के मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू प्यार हो गया, रब के मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू प्यार हो गया, रब के मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू प्यार हो गया, रब के मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू प्यार हो गया, रब दे मुझे नाल प्यार हो गया, सानू प्यार हो गया, रब दे मुझे नाल प्यार हो गया, सानू प्यार हो गया, रब दे मुझे नाल प्यार हो गया, सानू प्यार हो गया। जोरदार तालियों के साथ वेलकम कर, जोरदार तालियों के साथ आपकी तालियां बताएं, आपकी तालियां सारे बल्ले खाली अच्छे से आएंगे। सानू रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया, प्यार हो गया, रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू प्यार हो गया, रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू प्यार हो गया, रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया। देखें जितने पीछे मेरी आवाज आ रही है सबको, आप लोग आगे आना चाहते हैं आजादी से आ सकते हैं। कोई नवा स्टेप लाना है तुसी, की करना है, क्या करना है, प्यार रखे सब सब मेरी तरफ देखें, ऐसे करें सब, ऐसे देखें सब, देखें अब आपने जिम्मे मैं कराऊंगा आज, करना भी जे निरंजन नहीं, ठीक है। अज नूरो नूर सियालकोट शहर हो गया। अज नूरो नूर सियालकोट शहर हो गया। सानू रब ते मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू रब ते मुंडे नाल प्यार हो गया, प्यार हो गया। वेखो मेरे वाल वेखो सही, मैं करना की हूं, देख मैं तुम दसा कुछ नवा करना, अज नवा करना, मेरी तरफ देखें आप लोग, कहें मैं करना, तुम मेरे वाल वेखो। सानू प्यार हो गया, रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू प्यार हो गया, रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू प्यार हो गया, रब
ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਰੱਬ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਰੱਬ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਰੱਬ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਨੂਰਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਨੂਰਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਨੂਰਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਨੂਰ ਨੂਰ ਦੌਦ ਵਾਲਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੋ ਗਿਆ ਅੱਜ ਨੂਰ ਨੂਰ ਦੌਦ ਵਾਲਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਰੱਬ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਰੱਬ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਰੱਬ ਦੇ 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 ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਹਾਲੇਲੂਯਾ ਹਾਲੇਲੂਯਾ ਇਧਰ ਸੁਣੇ ਹੁਣ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਸਟੈਪ ਲਾਣਾ ਸਾਰਿਆਂ ਮਿਲ ਕੇ ਠੀਕ ਹੈ ਹਾਲੇਲੂਯਾ ਕਿੰਨੇ ਲੋਕ ਸ਼ਾਦਮਾਨ ਸਾਥ ਵਾਲੇ ਕੇ ਗਲੇ ਮਿਲੋ ਉਸਕੋ ਬੋਲੋ ਖੂਬ ਖੁਸ਼ੀ ਕਰੋ ਅੱਜ ਖੂਬ ਖੁਸ਼ੀ ਕਰੋ ਚਲਿਆ ਜੀ ਅੱਜ ਨੂਰੋ ਨੂਰ ਅੱਜ ਨੂਰੋ ਨੂਰ ਮੇਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਕਰਾਂ ਉਂਝ ਕਰਨਾ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਡਾਂਸ ਸਿੱਖ ਕੇ ਜਾਣਾ ਆਮੀਨ ਹਾਲੇਲੂਯਾ ਅੱਜ ਨੂਰੋ ਨੂਰ ਅੱਜ ਨੂਰ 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 ਨੂਰ ਦੌਦ ਵਾਲਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੋ ਗਿਆ ਅੱਜ ਨੂਰ ਨੂਰ ਦੌਦ ਵਾਲਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਰੱਬ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਰੱਬ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਰੱਬ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਰੱਬ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਨੂਰ ਨੂਰ ਅੱਜ ਨੂਰ ਜੋ ਮੈਂ ਕਰਨ ਡਿਆ ਕਰੋ ਸਹੀ ਆਪਕਾ ਬਦਨ ਹੀਲ ਹੋ ਰਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹਾਲੇਲੂਯਾ ਜੋ ਮੈਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਭਾਈ ਇਧਰ ਦੇਖੇ ਪਰ ਭਰਾ ਥੋੜੇ ਚੱਕਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਉਧਰ ਚੱਲਾ ਚੱਲੇ ਜੀ ਇਧਰ ਇਧਰ ਦੇਖੇ ਮੇਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਹੀ ਨੇ ਅੱਜ ਨੂਰ ਨੂਰ ਦੌਦ ਵਾਲਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੋ ਗਿਆ ਅੱਜ ਨੂਰ ਨੂਰ ਦੌਦ ਵਾਲਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਰੱਬ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਰੱਬ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਰੱਬ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਰੱਬ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਰੱਬ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਰੱਬ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਅੱਜ ਨੂਰ ਨੂਰ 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 ਦੌਦ ਵਾਲਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੋ ਗਿਆ ਅੱਜ ਨੂਰ ਨੂਰ ਦੌਦ ਵਾਲਾ ਸ਼ਹਿਰ ਸਭ ਜੰਪ ਕਰਕੇ ਬੋਲੇ ਸਭ ਜੰਪ ਜੰਪ ਕਰਨਾ ਆਪ ਠੀਕ ਹੈ ਆਪ ਅਭੀ ਕਿਆ ਕਰਨਾ ਹੈ ਜੰਪ ਕਰਨਾ ਆਪ ਨੇ ਕਿਆ ਕਰਨਾ ਹੈ ਅੱਜ ਨੂਰ ਨੂਰ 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 ਦੌਦ ਵਾਲਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਰੱਬ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਰੱਬ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਰੱਬ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਰੱਬ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਰੱਬ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਰੱਬ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਰੱਬ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਹੋਏ ਅੱਜ ਨੂਰ ਨੂਰ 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 ਦੌਦ ਵਾਲਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੋ ਗਿਆ ਅੱਜ ਨੂਰ ਨੂਰ ਦੌਦ ਵਾਲਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਰੱਬ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਰੱਬ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਰੱਬ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਰੱਬ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਅੱਜ ਨੂਰ ਨੂਰ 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 ਸ਼ਾਹ
सियालकोट शहर हो गया, अज नूरो नूर सियालकोट शहर हो गया, सानू रब दे मुंडे प्यार हो गया हो सानू रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया हो सानू रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया हो सानू रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया हो सानू रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया हो सानू रब दे मुंडे आज नूरो नूर आज नूरो नूर आज नूरो नूर आज नूरो नूर लाल कोट शहर हो गया आज नूरो नूर लाल कोट शहर हो गया सानू लाल गिरजे दे नाल प्यार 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 हो गया आज नूरो Raj Nuro No, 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 प्यार हो गया लाल गिरजे दे नाल प्यार हो गया प्यार हो गया लाल गिरजे दे नाल प्यार हो गया आज नूरो नूर आज नूरो नूर आज नूरो नूर आज नूरो नूर सियालकोट शहर हो गया आज नूरो नूर सियालकोट शहर हो गया सानू रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया सानू रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया सानू रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया आज नूरो नूर आज नूरो नूर आज नूरो नूर आज नूरो नूर दौद वाला शहर हो गया आज नूरो नूर दौद वाला शहर हो गया सानू रब दे मुंडे नाल प्यार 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 हो गया प्यार हो गया रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया प्यार हो गया रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया प्यार हो गया रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया सानू प्यार हो गया रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया सानू प्यार हो गया रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया सानू प्यार हो गया रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया सुहासा मैनू लै जा मैनू लै जा बदला दे सुहासा मैनू लै जा मैनू लै जा बदला दे जश्न मनावा तेरे गीत मगावा तेरे जश्न मनावा तेरे गीत मगावा तेनू रखदा मैं पलका दे यीशु आ जा मैनू लै जा मैनू लै जा बदला दे यीशु आ जा मैनू लै जा मैनू लै जा बदला दे आज नूरो नूर आज नूरो नूर आज नूरो नूर आज नूरो नूर दौद वाला शहर हो गया आज नूरो नूर दौद वाला शहर हो गया सानू रब दे मुंडे नाल प्यार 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 हो गया प्यार हो गया रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया प्यार हो गया रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया सानू प्यार हो गया रब दे मुंडे नाल प्यार हो प्यार हो गया रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया सानू प्यार हो गया रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया सानू प्यार हो
सासरी दी दुल्हन उठ जाना है उठ जाना है उठ जाना है यशोदा सासरी दी दुल्हन उठ जाना है यसु लाड़े दी बरात विचे किन्ना मजा फिर आना है यसु लाड़े दी बरात विचे किन्ना मजा फिर आना है जेड़े लोका ना तैयार किते होना फिर पजे दाना है जेड़े लोका ना तैयार किते होना फिर पजे दाना है सत्ते कल दिते लारे आज अज विच सारे सत्ते कल दिते लारे आज अज विच सारे करी जाहद ना बे परवारे यसो लारे दी बारात जदो आए यसो लारे दी बारात जदो आए ढोल बजने बजने ढोल बजने ढोल बजने बजने ढोल बजने आले शहारे यसो लारे दी बारात जदो आए यसो लारे दी बारात जदो आए ढोल बजने बजने ढोल बजने ढोल बजने ढोल बजने नाले शहनाए यसो लाड़े दे देखे। ये आखिरी स्टेप है जो मैं करने लगा हूं, आप लोगों ने मिलकर करना है। आमीन। सिर्फ 15 मिनट रह गए, इसके बाद हमने सरमन सुनना है। पीछे वाले हाथ हिलाओ, जैसे मैं करूंगा वैसे करना है। सानू रब दे मुंडे ना प्यार हो देखे, मेरी तरह देखे जैसा मैं करूंगा, जिवें मैं जदों मैं शुरू करा तो शुरू कर देना। अज नूर नूर सियालकोट शहर हो गया अज नूर नूर सियालकोट शहर हो गया सानू रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया सानू रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया सानू रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया सानू प्यार हो गया रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया सानू प्यार हो गया रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया सानू प्यार हो गया रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया प्यार हो गया रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया प्यार हो गया रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया अज नूर नूर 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 सियालकोट शहर हो गया अज नूर नूर सियालकोट शहर हो गया सानू रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया सानू रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया सानू रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया सानू प्यार हो गया रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया सानू प्यार हो गया रब दे मुंडे नाल प्यार हो गया नारा हो जाए बोलो खुदावर यसु मसीह की हालेलुया। सिर्फ 5 मिनट बाकी। हालेलुया। शैतान नु सेक लगे, किन्नु सेक लगे? शैतान दुनिया नु अपने अगे नचांदा है, पर पहली बार इस शहर च दुनिया खुदा दे सामने नचदी है। हालेलुया हालेलुया। शैतान दे कन्ना चो सेक निकल, किदे कन्ना चो? ਕੀਰਾ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਵਖਾਵੇ
ਐ ਜਿਹੜੇ ਧੌਣ ਵਾਲਾ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਪਿੱਛੇ ਕਰੋ, ਧੌਣ ਵਾਲਾ ਪਿੱਛੇ। ਬੜੀ ਦੇਰ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੇ ਇਸ ਮੁਲਕ 'ਚ ਸਾਡੀ ਧੌਣ ਧੌਣ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਨੀਵੀਂ ਰੱਖੀ ਹੈ, ਪਰ ਹੁਣ ਉੱਚੇ ਹੋਣ ਦਾ ਟਾਈਮ ਆਇਆ। ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਵਾਲੇ ਭਾਈ ਵੀ ਆ ਜਾਓ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾ ਸਿਰਫ 5 ਮਿੰਟ ਬਾਕੀ ਹੈ। ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਵਾਲੇ ਭਾਈ ਵੀ ਆ ਜਾਓ, ਤਾਂ ਹੁਣ ਐਸੇ ਪਕੜੋ, ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ। ਲਾਈਨ ਇਸ ਕੇ ਬਾਅਦ ਹਮਨੇ ਸਰਮਨ ਸੁਣਨਾ ਹੈ। ਆਮੀਨ। ਐਸੇ ਕਰੋ, ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਟੁਰ ਜਾ, ਟਾਈਮ ਤੇਰਾ ਮੁੱਕ ਗਿਆ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ। ਤੇਰਾ ਤੇਰਾ ਟਾਈਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ। ਆਪਣੇ ਦੋਨੋਂ ਹੱਥੋਂ ਕੋ ਉਠਾਓ ਔਰ ਖੁਦਾਵਾਂ ਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਲਗਾਓ। ਯਸ ਚੁੰਮ ਕੇ ਤੇਰਿਆਂ ਵਚਣਾ ਨੂੰ, ਰੱਬਾ ਆਵਾਂਗੇ ਤੇਰਿਆਂ ਵਤਣਾ ਨੂੰ। ਗਾਓ। ਯਸ ਚੁੰਮ ਕੇ ਤੇਰਿਆਂ ਵਚਣਾ ਨੂੰ, ਰੱਬਾ ਆਵਾਂਗੇ ਤੇਰਿਆਂ ਵਤਣਾ ਨੂੰ। ਯਸ ਚੁੰਮ ਕੇ ਤੇਰਿਆਂ ਵਚਣਾ ਨੂੰ, ਰੱਬਾ ਆਵਾਂਗੇ ਤੇਰਿਆਂ ਵਤਣਾ ਨੂੰ। ਯਸ ਚੁੰਮ ਕੇ ਤੇਰਿਆਂ ਵਚਣਾ ਨੂੰ, ਰੱਬਾ ਆਵਾਂਗੇ ਤੇਰਿਆਂ ਵਤਣਾ ਨੂੰ, ਰੱਬਾ ਆਵਾਂਗੇ ਤੇਰਿਆਂ ਵਤਣਾ ਨੂੰ। ਹੀ ਆਵੇ, ਜ਼ੋਰ ਸੇ ਆਵਾਜ਼ ਲਗਾਓ। ਹੀ ਆਵੇ, ਹੀ ਆਵੇ, ਹੀ ਆਵੇ, ਯਸ ਚੁੰਮ ਕੇ ਤੇਰਿਆਂ ਵਚਣਾ ਨੂੰ, ਰੱਬਾ ਆਵਾਂਗੇ ਤੇਰਿਆਂ ਵਤਣਾ ਨੂੰ। ਯਸ ਚੁੰਮ ਕੇ ਤੇਰਿਆਂ ਵਚਣਾ ਨੂੰ, ਰੱਬਾ ਆਵਾਂਗੇ ਤੇਰਿਆਂ ਵਤਣਾ ਨੂੰ। ਯਸ ਚੁੰਮ ਕੇ ਤੇਰਿਆਂ ਵਚਣਾ ਨੂੰ, ਰੱਬਾ ਆਵਾਂਗੇ ਤੇਰਿਆਂ ਵਤਣਾ ਨੂੰ। ਰੱਬਾ ਬਾਬਾ ਬਾਬਾ ਬਾਰਾ। ਗੈਰ ਜ਼ਮਾਨੋ ਮੈਂ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਪ੍ਰੇਅਰ ਕਰੋ, ਸਭ ਸਭ ਪ੍ਰੇਅਰ ਕਰੋ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ, ਹਾਲੇਲੂਇਆ। ਰੱਬਾ ਵਸੇ ਨਾ ਅੱਖੀਆਂ ਦੇ ਕੋ, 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 ਰੱਬਾ ਵਸੇ ਨਾ ਅੱਖੀਆਂ ਦੇ ਕੋ। ਖੁਦਾਵੰਤ ਕੋ ਆਜ ਕਾ ਕਲਾਮ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕੇ ਅੰਦਰ ਫਰੂਟਫੁਲ ਹੋ, ਇਨ ਜੀਸਸ ਨੇਮ। ਆਜ ਕਾ ਕਲਾਮ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕੇ ਅੰਦਰ ਫਲ ਲੈ ਕਰ ਆਈ, ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਕੇ ਨਾਮ ਮੇ। ਆਜ ਕਾ ਵਰਡ ਮੇਰੀ ਲਾਈਫ ਕੇ ਅੰਦਰ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋ, ਆਜ ਕਾ ਕਲਾਮ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕੇ ਅੰਦਰ ਫਰੂਟਫੁਲ ਹੋ। ਮੇਰਾ ਹਮਸਾਇਆ ਉਸੇ ਬਰਕਤ ਪਾਣੇ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਯਿਸੂ ਚੁੰਮ ਕੇ ਤੇਰਿਆਂ ਵਚਣਾ ਨੂੰ, ਰੱਬਾ ਆਵਾਂਗੇ ਤੇਰਿਆਂ ਵਤਣਾ ਨੂੰ। ਯਸ ਚੁੰਮ ਕੇ ਤੇਰਿਆਂ ਵਚਣਾ ਨੂੰ, ਰੱਬਾ ਆਵਾਂਗੇ ਤੇਰਿਆਂ ਵਤਣਾ ਨੂੰ। ਯਸ ਚੁੰਮ ਕੇ ਤੇਰਿਆਂ ਵਤਣਾ ਨੂੰ। ਥੈਂਕਸ ਬੋਲੋ। ਆਮੀਨ। ਕੱਲ ਕਾ ਸਰਮਨ, ਕੱਲ ਕਾ ਪੈਗਾਮ ਕਿਤਨੇ ਲੋਕੋਂ ਕੋ ਯਾਦ ਹੈ? ਕੱਲ ਸਾਦਾ ਸਾ ਇੱਕ ਸਰਮਨ ਥਾ, ਜਿਸਕੋ ਸਮਝਣਾ ਕੋਈ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕਾਮ ਨਹੀਂ ਥਾ। ਉਸਮੇ ਸਾਦਾ ਸਾਦਾ ਸੀ ਬਾਤੇਂ ਥੀ ਕਿ ਜ਼ਮੀਨ ਪਰ ਜੋ ਲੋਕ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ,
जो लोग बढ़े, जिन लोगों ने तरक्की की, वो लोग खुदावंद के साथ रस्में करते थे। वो अपनी खुशी के अंदर, अपनी शादमानी के अंदर जो भी रस्म करते खुदावंद के साथ करते। हमारी पैदाइश से लेकर जब हम मरते हैं तब तक हमारी जितनी भी रस्में हैं उनमें खुदावंद का कोई कनेक्शन नहीं होता, खुदा का कोई ताल्लुक नहीं होता। हमारा ये मुआशरा इस तालीम को कबूल नहीं करता, क्योंकि वो ये समझ, आप मुझे बताएं कौन सा बंदा है जो आज खुश नहीं है? जो खुश नहीं है वो हाथ उठाए, उन्हें चुकना नहीं, और जो खुश है वो उठा दें। आप मुझे बताएं, यहां हमने कोई डीजे लगाया, यहां हमने कोई तीसरी दुनिया को हम लेकर आए कि आप यहां नाचें और हमारी खुशियां दुबाला हो जाएंगी। तीसरी दुनिया, थर्ड पीपल को आप समझते हैं, जिनको आप खोजा बोलते हैं, क्या हमने यहां खुश होने के लिए खोजों को बुलाया कि आप नाचें और हम आप पर पैसे फेंकें और हमारी खुशी दुबाला हो जाए? ऐसा कुछ भी नहीं हो सकता। दुनिया की अजीम तरीन खुशी खुदा के पास है। अगर खुदा आपकी जिंदगी में है तो दुनिया में आपको किसी चीज की जरूरत नहीं, आप जिस जगह होंगे खुशी आपके साथ होगी। आपको एक्सपीरियंस करना है खुदावंद का, तजर्बा करना है कि किस तरह से लोग खुदा में खुश रहते हैं। लोग, बच्चे, नौजवान बेटा यहां निकलेगा क्रिसमस, दोस्तों के साथ बाहर चला जाएगा, अस क्रिसमस मनाने चले हैं, रात एक दूजे ने दो तीन गालां भी कढ़न गए, फिर उतो जाके उन्होंने जलेबियां जी करे उन्होंने लड़ाई हो पवे, ठीक है, फिर वह पार्क च जाके मक्खियां वाले पकौड़े खा के क्रिसमस मना के घर आ जाएंगे, ठीक है। कुछ लोगों ने आज प्रे इबादत ही नहीं की, वो सारा रात घूमते रहे, ठीक है। तो ये जिंदगी नहीं है, ये जहालत है, ये जिंदगी नहीं है, ये जहालत है, ठीक है। तो ये रस्म का टाइम होता है कि जिस दिन खुदावंद का दिन हो आप खुदावंद के सामने हाजिर होकर कोई मुकद्दस रस्म करें। मैं अकेला भी कमरे में डांस करता हूं, जब मैं प्रेयर करता हूं मैं प्रेयर के अंदर भी डांस करता हूं। आप सोच रहे हो, मैं जब अकेला प्रेयर करता हूं, जब मैं जमात के साथ, या लड़के कभी आ जाते हैं प्रेयर के लिए, जब वो प्रेयर करते हैं तो मैं उनके साथ नहीं, लेकिन जब मैं अकेला प्रेयर में होता हूं तो प्रेयर मैं डांस करके प्रेयर करता हूं। आपको ये बात अजीब लगेगी पर मुझे अजीब नहीं लगती, ठीक है। मैनू पता किसी मनाना की गल हुंदी है, किसी मनाना, जदों किसी मनाना है तो उहदे नाल प्यार पाईदा, की पाईदा, तुहाडा अम्मा ने कोई सूट ना लै के दिता है क्रिसमस ते, अम्मा नूं किंज मनाउंदे हो तुसीं? कदी बच्चियां नूं, धीआं नूं, मामा जी, मामा जी, मामा जी, वो जितनी भी एक्टिविटीज होती हैं सिर्फ मामा को मनाने के लिए। बच्चे फादर के साथ क्या करते हैं? अगर फादर उनको वो चीज ना दे जिसकी वो तलाश करते हैं तो बच्चे मूवमेंट करते हैं बाप के सामने। आप खड़े हो, सारे करो, खास बात है। आज हम सीखने वाले हैं सुपरस्टार, क्या है जी? सुपरस्टार किसे कहते हैं? जो एक होता है सुपर बहुत होते हैं, स्टार बहुत होते हैं, मगर सुपर लोग दुनिया में कम होते हैं। स्टार बड़े होते हैं, पर सुपरस्टार जो होते हैं वो कम होते हैं। सुपरस्टार जो होते हैं वो, अगर आप अपने बाप से कुछ मांगते हैं और वो आपको नहीं देता तो इधर आओ, ये जनरल बात कर रहा हूं, ये मेरे फादर हैं और मुझे इनसे बहुत सारी चीजें चाहिए, और अगर मैं ऐसे खड़ा रहूं, अब्बा जी कोट ले आके दियो, कोट ले आके दियो, मैनू कोट ले आके दियो। आप कभी एक्सपीरियंस कर लो, ता डब्बा समझेगा लाए दी आकड़ नहीं मरी। कब फिजिकली फादर से पूछो, बच्चा मंगे तो गुस्सा करे, अब्बा नू लेके नहीं देगा, कहेगा तेरी आकड़ जरा भज लैन दे, नहीं इंज करता, मैं दसो अब्बा इंज कर, किन्ने अब्बे इंज करते आ, हाथ बिठाओ। आ अगर ता बच्चा ते सामने आकड़े आते मूवमेंट नहीं करेगा तो उनको तेन हानि लैके देनी, जा चुका होंगे कर लै सर, पर जब अब्बा जी मैं पेंट लैके दो, आप कहे अभी नहीं लेके देनी, अभी नहीं लेके दे, नहीं बाबा जी मैनू नहीं पता भी सर जी जे अब्बे अगे इंज करते ने अब्बा उन्होंने इन्होंने दो जो मंगते ने, इन्हों दो जो, ठीक है। आप इधर आओ, इधर देखें, ये मूवमेंट की बात है। आप कुछ मूव, आप अब अब्बा इज्जत मारे लैसे यार है कली नहीं ना लाड़ एक दे। मैंने इसी तरह से मांगता हूं, मैं जब होता हूं तो फिर मैं जब प्रेयर में होता हूं तो
जो मैं यहां पर कर रहा हूं आज मैंने सबको करके बताया, ये मैं प्रेयर के अंदर भी करता हूं, क्योंकि कलीसिया के बड़े जो लोग आते हैं भाई सब कुछ नवा कुछ, तो जो मैं प्रेयर के अंदर करता हूं मैंने वो आज आपके सामने किया। मैं जब प्रेयर करता हूं तो मैं प्रेयर में भी ऐसे ही करता हूं कि खुदा, जब मैं कोई काम चर्च में करता हूं या दिल में आए तो उसके लिए जो कुछ भी मुझे मांगना मैंने प्रेयर में ही जाना है, मैंने प्रेयर में ही जाना है। ये जो कुछ भी आप देखते हैं, कभी भी कोई बंदा भी, वो पीछे भाई भी खिदमत गुजार बैठे हैं, किसी बंदे ने आपसे जाकर कोई एक रुपया भी मांगा हो, किसी बंदे ने चर्च की किसी भी कलीसिया भाई बहन से एक रुपया भी मांगा हो क्रिसमस के लिए, नहीं मांगा होगा, ऐसा कोई भी नहीं करेगा, क्योंकि मैंने एक एक तरीका ढूंढा कि फादर से कैसे लेना है। तो मैं रूम में चला जाऊंगा, जब गीत चल रहे होते हैं मैं प्रेयर कर रहा हूं और बीच में कोई ऐसा गीत आ जाता है तो फिर मैं प्रेयर के अंदर नाचना शुरू कर देता रब्बा रहम, और कल्ला होना मैनू कड़ा के वेखना होता है, पर वही काम खुदावंद करना शुरू कर देते हैं। अब भी बहुत सारे लोगों को पता है हमने चर्च के लिए एक प्लेस खरीदी है, उसको बनाया नहीं। आप ये अंदाजा कर लें, मैं आज सबके सामने ये बात शेयर कर रहा हूं, वो 38 मरले 38 मरले वो सारा प्लान जो लैंड है, ठीक है, तो उसमें आप अंदाजा कर लेंगे जितने लोग यहां पर बैठे हुए हैं, जितने लोग आज यहां मौजूद हैं, उसमें से तकरीबन भाई डिसाइड कर रहे थे तकरीबन 12 मरले के अंदर वॉशरूम वगैरह बना देते हैं, तो बाकी पीछे जगह सारी बचती है 26। तो आप मुझे बताएं कि ये सारे लोग उसमें नहीं बैठ सकते? अगर हम 1-2 करोड़ रुपया खर्च करके हॉल बना देते हैं तो फिर सानू नवा हॉल बनाना पैना है फिर सानू। तो हम, मैं आज भी खुदा के हुजूर दुआ कर रहा हूं, खुदावंद कोई हुण सानू को किला को पैली दे, केड़ी पैली दे, तो लील हाँ लैनी है जरूर तो अनुदर। अच्छा जे सानू दे दे ते आंदे ने इनू गोरे देंदे ने। मैं ये बातें लोगों की सुनता रहता हूं, अगर खुदा सानू दे दे फिर लोग एक दूजे ना, जे वो मंगता भी नहीं किसी को लेंदा भी नहीं तो फिर कितों होंदा? अगर यसु मसीह आपके जमाने में होते तो आप यसु मसीह पर भी क्लेम करते लै हाँ कितों भी नहीं लेंदा तो फिर कितों लेंदा? उतों आंदा है, आंदा ही कि नहीं उतों? यार एडे ही बेईमान आ, जदों यसु मसीह मौजूद सी ते डायरेक्ट उतों आंदा ही, ते यसु दे मनण वालेयां नूं थलों भी नहीं कितों आंदा? तो ये तो बेईमानी है ना, ये तो बेईमानी है। कब तक आप कहते रहेंगे कि कितनी बार मैंने लोगों को सुना है भाई इनू एड आउंदी है, वो मैं आख्या एड नहीं होया आउंदी होए तुहानू की हो गया एड, यानी ये लोगों के अंदर एक प्रेशर है। मैं आपको एक तरीका सिखा रहा हूं, अगर आप कर सकते हैं जाकर, आप जब यहां पर कुछ करवाने का मकसद ये होता है, इसलिए कि भाई रात को भी थे सर सवेरे कुछ नवा होना चाहिए, तो मैंने आज वही किया जो मैं प्रेयर में करता हूं, मैंने आज वही किया जो मैं, दाऊद ने जिंदगी च सारियां जंगा लड़िया एक भी जंग नहीं आ रहा, चलो एक छोटा सा पाप हो गया वो छोड़े आप, एक भी जंग नहीं आ रहा, तो उसका क्या तरीका था खुदा से लेने का तुसी दसो? अच्छा फिर आपको फिर ये नए और पुराने अहदनामे का रफड़ डाल देंगे, हम दाऊद के पुराने अहदनामे का ही, दाऊद का अब्बा पता कौन है? किसी को पता है दाऊद का अब्बा? तो यसु मसीह और कौन है? उन्हें कौन नचाता ही दाऊद? यसु मसीह उसकी जिंदगी में थे, अगर आपने बाइबल पढ़ी है तो बाइबल में लिखा है उन नबियों में मसीह का रूह था, कितनों को ये रेफरेंस याद है, उन नबियों में, तो इसका मतलब मसीह उसकी जिंदगी में मौजूद था। दाऊद की जिंदगी में कौन था? अच्छा दाऊद के अंदर मसीह था, ते दाऊद पूरा इसराइल नचा देता ही, क्योंकि वह जानता था कि खुदा से जंगे जीतने का तरीका क्या है। आप तवारीख पढ़ो, बाइबल पढ़ो, वहां पर उन्होंने हमद करके जंगे जीती हैं, लोग तोपे लेकर आए हैं, गन्ने लेकर आए हैं, तवारीख पढ़े, सलातीन पढ़े, लोग तोपे लेकर आए हैं, गन्ने लेकर आए हैं, लेकिन बाइबल में खुदा ने उनसे कहा सिर्फ मेरी हमद करना, नरसिंगे बजाना, मेरी हमद करना और नरसिंगे बजाना, क्योंकि आज जो हमने यहां पर किया है उसके बाद इसमें से वीडियो क्लिप मेरे काटे जाएंगे और वेखो आगे करता जी प्या, वेखो हम खुदा की सुनते और खुदा की मानते, दैट्स इट। उससे बड़ी खुशी और कोई नहीं होती जो खुदा आपको देता है, उससे बड़ी खुशी और
अगर दुनिया आपको 10,000 दे, एक ओदा दे, आपको सीट दे, तो आपको फिर भी जहन्नम में जाना। पर जो कुछ खुदा आपको देता है, मैं कल संबड़ेआल चर्च में सिखा रहा था कि जब खुदा तुम्हारी प्रेयर ना सुने तो अपनी मोहब्बत को खुदा से बढ़ा देना। अगर खुदा तुम्हारे वीजे रिजेक्ट हों तो खुदा से अपने प्यार और ज्यादा कर देना। अगर तुम्हारी मंगनी टूट जाए, क्योंकि मोस्टली मंगनी वाले नु काफ़ी सदमा होता है, जिन्हां दी मोस्टली मंगनी टूट जाती है वो काफ़ी सदमे च गुजरते हैं। मंगनियां टुट जान पर खुदा दुआ करो किसी का विआह ना टुटे। अमद उल्ट भी दलील लेंदे ने लोग। आपको और ज्यादा प्यार बढ़ाना है खुदा से। मैंने फिर बताया जब फादर नहीं सुनता तो फादर से प्यार बच्चे बढ़ा देते हैं। अक्सर अभी सुबह जब हम चर्च आ रहे थे, अनमोल किधर गई है? अनमोल इधर आओ, नहीं उन्हें नहीं होना। तो उसके शूज़ कुछ दिन पहले लिए हैं और एल्विश के, तो उसने वहां रफड़ डाल दिया। मैंने नवे लेके दे। मैं उन्हें बड़ा समझाया, मैं खलो जा, नहीं, आखिरकार मुझे थप्पड़ लगाना पड़ा। पर मैंने वो देखा, उसने मेरे सामने रोना, मैंने नवे लेके दे। मैं आखिर थोड़े दिन पहला दे ले, नहीं उसको नए ला के दे। यानी इन सारी चीजों से आप देखो कि आपके बच्चे आपके सामने क्या करते हैं जब वो आपसे कुछ लेना चाहते हैं। आप मत दुनिया की परवाह करो, मत दुनिया की परवाह करें। हमारे कल्चर के अंदर जो मर्द जात है वो बहुत ज्यादा गमगीन हो चुकी है। जो मर्द जात, मैंने अपने कल्चर में जो मर्दों की कंडीशन देखी वो बहुत ज्यादा क्रिटिकल हो चुकी है। सरदर्द, डिप्रेशन उनसे जाता ही नहीं है। वो प्रेयर के अंदर जाए उनसे प्रेयर नहीं होती। बीवियां कहती रहे तू ही दुआ नहीं कर दो, तू करनी है ना। हमारे कल्चर में 80% मर्द प्रेयर नहीं करते क्योंकि वो डिप्रेशन का शिकार रहते हैं, वो टेंशनों का शिकार रहते हैं। उनको ये सिखाया गया कि बस तुसी जगह नहीं, मिट्टी पैरां दी छड़नी नहीं भावें जो होवे। तो मैं आपको एक तरीका बता रहा हूं कि जब खुदा आपको कुछ दे ना तो आपको उसे प्यार बढ़ाना है, कम नहीं करना। आप बैरून मुल्क जाते हैं, आपकी जॉब नहीं लगी, आप वापस आ गए, कोई बात नहीं, और ज्यादा प्यार करो। जितना आप खुदा से प्यार करोगे शैतान चिल्लाएगा, चीखेगा, क्योंकि शैतान के पास एक ही रास्ता, जब खुदा आपकी नहीं सुनता, तो शैतान के पास ये रास्ता है आपको डिप्रेशन देने का, आपको प्रेशर में, आपको परेशान करने का। शैतान के पास ये वाहिद रास्ता है। जब मैं प्रेयर में मैंने इस तरह से करना शुरू किया तो शैतान प्रेयर के अंदर आ गया, पागल हो गए हैं, कल्ला ही नचीज है ना, तेरा दिमाग ठीक ते है कि नहीं। तो मुझे सिंपली बात है, वो वर्ड्स याद आई, उन नबियों में मसीह का रूह था। अच्छा आप सुने, साथ वाले से को खास बात सुने, उन नबियों में मसीह का रूह था। अब सुने, मैं इस वर्ड्स पर जोर दूंगा, उन नबियों में मसीह का, यसाया के अंदर मसीह का रूह था। यसाया को मसीह के रूह ने कहा, बरहना हजार अपने कपड़े उतार दे, उसने कपड़े उतार दिए। आज के जमाने में सुने, उन नबियों के अंदर मसीह का रूह था। उन नबियों के अंदर, वो जंगल में रहकर खुश रहते थे, उन नबियों में मसीह का रूह था। वो जंगल में रहते, पहाड़ों में रहते और खुश रहते। अगर हम में मसीह का रूह होता तो हम कभी भी आज गमजदा नहीं होते। उन नबियों में मसीह का रूह था तो सुलेमान के पास ऐसी हिकमत थी कि दुनिया उसकी हिकमत सुनने आती थी। सुलेमान मिरिकल नहीं करता था, सिर्फ उसके पास मसीह का रूह था और उसकी हिकमत को सुनने के लिए कौमें आती थी कि ये कैसी बातें सुनाता है। उसके अंदर मसीह, दाऊद के अंदर मसीह का रूह था, उसने जिंदगी में एक भी जंग नहीं हारी। हमें किसका रूह है, चले मुझे ये बता दें। मैं बताऊं, फुफोदा, फुफड़दा, ताए अबे का रूह, तुसी अपने मुंह नहीं आते, पूरी अपने ताए वाली हरकत करता है, चाचे वाली करता है, तो किसका रूह है उसमें। देखें खुदा, जब कोई बात, हम जब आप में मसीह का रूह जुम्बश करेगा, आप वही करेंगे जो खुदा की रूह आपसे कहेगी, मैंने आप बाइबल पढ़े, उन नबियों में मसीह, यीशु मसीह के रसूलों में उसका रूह था। वो उनसे कहता था जूते उतारो, जाओ मुनादी करके आओ, वो नंगे पैर मुनादी करके आते थे। आज हमें, हमारे पास वही रूह है जो उनमें था। स्पिरिट डिफरेंट नहीं है, रूह डिफरेंट नहीं है, वही रूह है, रूह वही है जी। मत्ती की इंजील निकालो,
उसका दूसरा बाब उसकी पहली आयत। बड़े ध्यान से और तवज्जो के साथ सुने, बड़ी मशहूर आयत है बाइबल में लिखा हुआ है। बुजुर्ग मत्ती ने जो इंजील लिखी उसका चैप्टर नंबर 2 वर्स नंबर 1 लिखा है, जब यीशु हेरोदीस बादशाह के जमाने में यहूदिया के बैतलहम में पैदा हुआ तो देखो कई मजूसी पूरब से यरूशलेम में ये कहते हुए आए कि यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ हुआ है वो कहाँ है, क्योंकि पूरब ने उसका सितारा देखकर हम उसे सजदा करने। आमीन। साथ वाले से बोलो, आज का ये कलाम तुझे मुबारक हो। यहां पर बहुत सारी इन दो आयात के अंदर इतने पैगाम है, इतनी गहरी बातें आप सोच भी नहीं सकते। इन दो आयतों के अंदर इतनी गहरी बातें हैं। कई मजूसी पूरब से, ये बड़ी मशहूर वर्स है, आप सुनते जो आज आप सुनेंगे फिर आप कहेंगे यार असा तो कभी इंज पढ़िया ही नहीं, हमने तो इस तरह से पढ़े ही नहीं है। हमने तो लिखा कई मजूसी पूरब से, उन्होंने कहा हमने पूरब में एक स्टार देखा है। क्या देखा है? एक स्टार देखा और हमको ये इल्म है, हमको ये इल्म है कि ये स्टार जो है उस मसीह का है, उस खुदावंद का है, उस बादशाह का है जो दुनिया के अंदर पैदा हुआ है। हमने जो स्टार देखा है ये उस खुदावंद का है, उस बादशाह का है जो हमने देखा है। अभी वो सुने, बड़े ध्यान से साथ वाले से को गाल कोट के रखी जाना नहीं, क्योंकि आपने बहुत मर्तबा से सुना। हमने उसको उसका स्टार जो है वो पूरब के अंदर देखा है, पूरब के अंदर देखा है। मेरी बात हमेशा याद रखें, अगर मिस्त्री साहब इट्टा लाने वाली ध्यान ना साल ना करे, मसाला सही ना पाऊ, तो बिल्डिंग डिंगी हुई होती है। बिल्डिंग जड़ी है, जे कलाम सुन दिया ताड़ा फोकस ना आवे तो जिंदगी डिंगी हुई होती है। जिंदगी आ जड़े जिंदगी नू डिंगे डिंगे चिब पए ने कलाम ना सुन की वजह ना पे। कितने को मेरी बात समझ आई है? पूरब में दूर से हमने उसका स्टार देखा, दूर हमको वो नजर आया और हम ये जान गए कि ये एक ऐसा सितारा है, एक ऐसा सितारा है जो किसी बादशाह का है, किसी किंग का है। ये स्टार किसी किंग का है, किसी बादशाह का है। हम इसे दूर से देख कर आए हैं, हमने उसे देखा है और हम उसको सिजदा करने के लिए आए हैं। एक एक सितारा जो फिजिकली ना बोलता है, ना सुनता है, ना समझता है। फिर सुने ध्यान से, ना वो बोलता है, ना उसने आसमान से उनको वर्ड दिया है। फिर सुनो ध्यान से, ना सितारे ने उनसे कलाम किया, ना सितारे ने उनको वर्ड दिया, ना सितारा उनसे बोला। बस उन्होंने उसकी रोशनी देखी कि वो सितारा आम सितारों से हटकर है। ध्यान से, वो सितारा आम सितारों से हटकर है, क्योंकि मजूसी सितारों का इल्म, इल्मे नजूम, इल्मे फलकियात जिसे आप कहते हैं, वो लोग ऐसे हैं, यानी उनको वो स्टार डिफरेंट नजर आया है दूसरे सितारों से। मैं सुपर स्टार समझाना तो इंजी समझना पैना। अगर वो सितारा दूसरे सितारों की तरह होता तो वह यीशु मसीह के पास कभी नहीं पहुंचते। अगर वो सितारा दूसरे सितारों की तरह होता वो कभी भी यीशु मसीह के पास नहीं आते, और ना वो मानते ठीक है भी उंजदे ही जंजदे दूजे में। गल है काटे वाली है, जे तुम सुन लो। तो उन्होंने एक रोशनी को देखा, क्योंकि वो नॉलेज वाले लोग थे, वो नॉलेज और इल्म वाले लोग थे, और उन्होंने देखा कि ये जो स्टार है ये बिल्कुल डिफरेंट है। जितने भी स्टार हमने देखे हैं ये उन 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 सितारों से बिल्कुल फर्क है, ये डिफरेंट स्टार है। और उसकी रोशनी को, उसकी रोशनी भी फर्क है, और आहिस्ता आहिस्ता वो उसके पीछे चलना शुरू करते हैं। उनका चलने का अंदाज, हमारी प्रॉब्लम ये है, हम सुनते हैं क्या करते हैं। मैं अक्सर कभी सिखाता हूं, 10 साल हम लोगों के जाकर दरवाजे खटखटाया करते थे, गिरजे आओ गिरजे आओ गिरजे आओ, पर वो, मैं फिर बताता हूं, चर्च आओ पर वो नहीं आते थे। क्रिसमस वाले दिन भी चर्च खाली हुआ करता था, लोग अपने घरों में सो रहे होते थे। फिर सुने, लेकिन यहां जब वो स्टार ना तो बोलता है, ना सितारे ने कोई मुनादी किया, उसकी रोशनी दूसरे सितारों से फर्क है, उसकी रोशनी दूसरे सितारों से, और उसके पीछे पीछे जो है उन लोगों ने चलना शुरू कर दिया, और उसकी डिफरेंट रोशनी उनको यीशु मसीह तक लेकर आई, यीशु मसीह तक।
और लिखा वो स्टार वहां पर आकर स्टे कर गया, रुका जहां यीशु। अगर जिंदगी के अंदर कोई भी बंदा जिसको आपने अपनी जिंदगी के लिए चुना हुआ है, अगर और आपने ये सोचकर चुना है कि वो यीशु मसीह का खादम है, अगर वो यीशु मसीह तक आपको लेकर नहीं जाता तो उसकी रोशनी आम सितारों जैसी है। उसकी रोशनी, आप खुदा के लोग हैं, आप खुदा के लोग हैं, आपको बोलने की जरूरत नहीं है, आपकी रोशनी इतनी गहरी होनी चाहिए कि लोग आपको देखकर यीशु मसीह के साए के नीचे आ जाएं। कितनों को मेरी समझ आई है? आपकी लाइट ऐसी होनी चाहिए, आप उस कल्चर से बाहर निकल आए, आप वो स्टाइल छोड़ दें अपनी जिंदगी में, वो अंदाज छोड़ दें। जब लोग हमें देखकर कहा करते थे, की कहते हैं लोग किसान वेख के, है की कहते होंगे सी, हमें लोग देखकर अच्छे वर्ड यूज नहीं, आप निकले उस कल्चर से बाहर, कोई तानू चूड़ा ना आखे, कोई तानू साई ना आखे, आखना है जग का नूर फिरदा इतने पा, जग की रोशनी फिर दें थे। आपको अपना अपना स्टाइल बदलें, आप अपना अपना अंदाज बदलें, अपनी रोशनी, आपकी रोशनी में एक दिन लोग आएंगे आपके नूर के नीचे, आपकी रोशनी इस कदर चेंज होनी चाहिए। मैं फिर बता रहा हूं, उस सितारे की रोशनी दूसरे सितारों से फर्क थी, उस सितारे की रोशनी मुझे आप ये बताएं, खुदा ये कौन सा काम जमीन पर खुदा करता है? जो सितारों को मानते हैं, साथ वाले से कोई खास बात होने वाली है, जो सितारों को मानते हैं जमीन पर, खुदा जमीन पर सितारों के वसीला उनको यीशु मसीह के पास लेकर आया। फिर सुनो, जो लोग जमीन पर सितारों को मानते हैं, खुदा उन सितारों के वसीला उन लोगों को यीशु मसीह के पास लेकर आया। जो हवा को मानते हैं, यीशु मसीह ने जमीन पर वो काम किया कि हवा और पानी को रोका, और खुदा ये बताना चाहता है उनको जो हवाओं को मानते हैं कि तुम हवाओं को मानते हो, यहां वो भी है जो हवाओं को रोक सकता है, यहां वो भी है जो हवाओं को। जमीन पर बहुत सारे लोग सूरज को मानते हैं, किसको मानते हैं? जमीन पर बहुत सारे लोग सितारों को मानते हैं। खुदा जमीन पर क्या कर रहा है? जमीन पर यीशु मसीह को भेजकर खुदा कौन सा ऐसा काम कर रहा है? खुदा दुनिया को बताना चाहता है कि जो कब्र होती है, यीशु मसीह को कब्र से जिंदा करने का खुदा का क्या मकसद है? खुदा सिर्फ यीशु मसीह के वसीला दुनिया को यह बताना चाहता है, कोई है जिसने कब्र दी है और कोई है जो कब्र से जिंदा हो चुका है, कोई है जो कब्र से जिंदा। यानी आप यीशु मसीह, आप सुपरस्टार को समझते नहीं, सानू सिर्फ वो स्टार नजर आते जो फिल्म स्टार होंगे। कोई भी टॉप का स्टार ढूंढे और उसके फॉलोअर को जाकर यूट्यूब पर चेक कर लें, 2 करोड़ 3 करोड़ बड़ा से बड़ा जो स्टार है ना, 2 करोड़ से ज्यादा उसके फॉलोअर नहीं है। मैं यीशु मसीह को सुपरस्टार बता रहा हूं कि वो इस दुनिया का सुपरस्टार है। इस पूरी दुनिया में 8 अरब आबादी है, कितनी? और इस पूरी दुनिया में 8 अरब आबादी है, गूगल के मुताबिक बात कर रहा हूं मैं, चंगा एक एक बंदा गिने हैं, 8 अरब से ज्यादा लोग हैं, और 3.25 अरब लोग जमीन पर यीशु मसीह के फॉलोअर हैं। कितने लोग? 3.25 अरब। तो आप मुझे बताएं, दुनिया का सुपरस्टार कौन है? दुनिया का सुपरस्टार कौन होया? और जो लोग जमीन पर स्टारों के फॉलोअर हैं वो जिंदा हैं, पर ये दुनिया में वाहद स्टार है जो मर चुका है, फिर भी अरबों लोगों के दिलों पर राज करता है, अरबों लोगों के दिलों पर। आपको यीशु, जितना मैंने देखें, अगर कोई पादरी चमक रहा होता है, पादरी साहब बल्ले बल्ले जी, ओ हर वो तरीका जो वो खुद यूज करता है, खुदा के साथ वक्त गुजारना, खुदा से लेना, खुदा से प्यार करना, वही तरीका वो लोगों को बताता है, आप भी ऐसा किया करें, पर लोग करते नहीं है क्योंकि उनको लोगों का डर रहता है, वो लोगों से डरते हैं, वो इस तरह से करेंगे ही नहीं। वो कहते हैं नहीं, अगर मैं फास्टिंग करता हूं तो मैं आपको बताता हूं आप इस तरह से रोजा करें, अगर मैं आज मैंने देखा एक प्रेयर कि हम प्रेयर में इस तरह से डांस करके प्रेयर करते हैं, ठीक है, मैं आपसे कहता हूं अभी इससे आगे और भी वक्त आने वाला है, ये तो शुरुआत है, ये तो ट्रेलर है, एक टाइम आएगा जब लोग अपने घरों के अंदर
अपने घरों के अंदर ऑनलाइन हुआ करेंगे, घरों के अंदर ऑनलाइन होंगे कि पादरी साहब प्रेयर रूम के अंदर डांस कर रहे हैं और हम अपने घरों के अंदर करेंगे। ये टाइम आएगा और आपकी आंखें जरूर देखेंगी, आपकी आंखें, क्योंकि आसमान पर लिखा है कुदरत हमद तारीफ जलाल के लायक सिर्फ खुदा का बर्रा है, जो दुनिया में सबसे बड़ा सुपरस्टार है, जो दुनिया के अंदर सबसे बड़ा स्टार है। बाइबल उसके बारे में कहती इज्जत जलाल तारीफ हमद कुदरत सब उसी के लायक है, सारा जलाल उसी को मिलना चाहिए, सारा कुछ उसके लिए। तो मुझे बताएं साथ वाले से को खास बात सुनो, दुनिया में रोटी किसकी वजह से है? आप रोटी किसकी वजह से खाते हैं? कितनी वजह ना खाते हो? खुदावंत की वजह से। आपकी सांसें किसकी वजह से चलती हैं? आपकी आंखें किसकी वजह से देखती हैं? आप रिस्क किसकी वजह से कमाते हैं? आपको बच्चे किसकी वजह से मिलते हैं? बोले बोले बोले, किसकी वजह से मिलते हैं? दुनिया में रोटी किसकी वजह से है? आपकी खुशियां किसकी वजह से हैं? आपके गमों को कौन कम कर सकता है? आपके ख्वाबों की तकमील किसकी वजह से है? आपका भरता हुआ चर्च किसकी वजह से है? तो मैनू दसो, डांस शरीका नहीं रखे अजे? डांस शरीका नहीं रखे है? उन्होंने कहा नहीं नहीं, पलूस कहता है जियो या मरू मैं मसीह के लिए हूं, जियो या मरू, जीना भी मसीह ते मरना भी मसीह, ते डांस की ना लइए। देखे ना हूं परेशानी बन गई है ना, हूं यदा की जवाब दईए? पॉल कहता है खाओ पियो सब खुदावंद के लिए, वो कहता है खुशी कर या गम कर खुदावंद के लिए, खाओ या पियो खुदावंद के लिए, असी सिर्फ बागा अड्डना खुदावंद के लिए ते टपना शतान के लिए। देखें ये नसीहत मत, मैं सादा तरीके से समझा सकता हूं, खुदा ने जो मुझे फजल दिया मैं और जब हमारे घर में मर्ग होती है यीशु याद आता है, पास्टर याद आता है, जब हमारे घर में मर्ग होती है यीशु याद आता है, पास्टर याद, तो जिदन जिदन साढ़े घर विआह होता उदन कौन याद आता है? सर जी आप लोगों को बताओ, हम खामोश हैं तो यीशु के लिए, हम नाचते हैं तो यीशु के लिए। आपकी लाइफ में हर चीज का पर्पस खुदावंद है। मैंने इब्राहिम की लाइफ में, आपको इब्राहिम की लाइफ के बारे में कल सिखा रहा था कि उसके अनाइंट होने की वजह और कुछ नहीं, वो जो कुछ भी करता था खुदावंद के लिए। अगर दाऊद की जिंदगी, सुलेमान, जितने भी प्रॉफिट हैं, वो जो कुछ करते थे खुदावंद के लिए करते थे। यहां हमारे कल्चर ने नहीं, शैतान ने लोगों को बेवकूफ बना दिया। शैतान ने लोग, मैं अक्सर बताता हूं, जब यीशु मसीह पैदा हुए, अगर वो कोई आम शख्सियत थी, अगर वो कोई आम इंसान था, तो मेरा नहीं ख्याल फरिश्तों को आसमान से उतरने की जरूरत थी। लिखा है कि एंजल आसमान से आए, कहां से आए? एंजल आसमान से उतरे खुशी करने के लिए कि यहां पर किसी का सन पैदा हुआ, किसी का। हम गीत पता कौन सा गाते हैं? दिल वाली चरनी तैयार कर लो, गोडे गिटे सारे बीमार कर लो, ये तो नहीं ना होता। ये देखें, आप जिसको आप लाइक करते हैं, जिसको आप लाइक करते हैं उस पर कमेंट्स करते हैं, क्या करते हैं? यूट्यूब का तजर्बा तो वैसे ही सारे ने, जिन्होंने लाइक करिए थले की करी देने, कमेंट्स करते हैं, वाह वेल डन, वाह क्या ब्यूटी है, क्या खूबसूरती है, वाह सो गुड, सो क्यूट, थले तड़ा तड़ दड़ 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 दड़। सर जी मैनू तुसी दसो, यीशु मसीह तो बहुत क्यूट है, इस दुनिया च कौन है, कोई है? उसके लिए कमेंट्स करे, साथ वाले को कमेंट्स करो, जीसस सो क्यूट बोलो। वो करना ना हुई जो मैं दछड़िया कोड़ो ना कख भी करे, हो जीसस के बारे में कमेंट्स करो, बोले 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 बोलो, उन्हें प्यार का पता लग जाता है। बोलो बोलो बोलो। सर जी फिर भी सोने की तवीतड़ी होवे, भावे चांदी की जाना कवर चवे, पर जिदा सोना यीशु होवे उन्हें उत्ते ही जाना, उन्हें उत्ते ही जाना। आप खुश होते नहीं है, आप शादमान होते ही नहीं है, आप रिसीव करना नहीं चाहते। आप देखें दुनिया ने मत मार दी, दुनिया इतना प्यार कर करके, आप जितना प्यार चीजों से करते हैं, दौलत से करते हैं, रिश्तों से करते हैं, नातों से करते हैं, किसी फिल्म स्टार को करते हैं, इन्ना प्यार कितने यीशु नु कीता हुंदा ना, ते हुण नु यीशु ने तुहानू स्टार बना देना है, हुण नु यीशु ने तुहानू हर बंदे को। और बाइबल में एक वर्स लिखी हुई है, मैं उसको पढ़ता हूं, लिखा हुआ ऐ थके मांदे बोझ के दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, सब
मैं तुम्हें सबके लिए वर्ड बोला है, ना किसी जात, ना किसी पात, ना किसी मजहब के लिए। वो सबको स्टार बनाने के लिए आए हैं, क्योंकि साथ वाले इसको खास बात सुनो, जरा सोना जा मुंडा वो मेरे को सोना जा देखो, सोना नहीं कोई लभदा साडे च। सर जी हुसन ही उठ गया है, खूबसूरत मुंडा नहीं मैं नजर पे आता पकीड़ा है किनू कट के खड़ा पट साहब तुम आओ ते तो मैं रोब लगता। सब खास सुनो, खास बात सुनो, सुपरस्टार पर ध्यान लगाओ, मत देखो अपने पाप की तरफ, मत देखो अपनी गलतियों की, अपने गुस्से भी ना वेखिया करो, मत देखो किसी की तरफ। ये एक खूबसूरत एक्टर है, ये एक खूबसूरत एक्टर है, और मैं इनसे प्यार करता हूं, पर इनकी जात से मुझे कुछ भी नहीं मिलता। मैं जब इनकी मूवी देखता हूं, पहलवान भी सुपरस्टार होंगे ने जो खाड़े चलाते हैं, कोई फिल्म स्टार भी सुपरस्टार होता है जो फिल्म बनाता है, कोई बंदा क्रिकेटर हो ठीक है वो भी सुपरस्टार, क्रिकेटर भी सुपरस्टार होता है। ध्यान से सुनो, अपने हाथ बंद करो, मुट्ठी बंद करो, बाजी ने कहा बाजी ध्यान गल सुनी, कोई भी जो सुपरस्टार होता है ध्यान से सुनो। देखो मैं तमसीलों के नाल दलीलों नाल गल मेरे समझाने का ना कोई परपज़ होता है जो खुदा ने मुझे हिकमत दी है। ये एक क्रिकेटर भी हो सकता है, क्रिकेटर भी सुपरस्टार होते हैं, छक्का लगाते हैं, लोग कहते वाह मैनू तो वह पसंद है। कोई फिल्म स्टार भी सुपरस्टार होता है, लेकिन कोई भी जमीन पर जो सुपरस्टार होगा वो अपनी कुवत में से आपको कुछ भी नहीं देता, बल्कि आप में से वो कुछ लेते हैं। अगर आप फिल्म देखते हैं तो उसके पैसे उसको जाते हैं कि नहीं, आप फिल्म देखते हैं उसके पैसे स्टार को जाते हैं कि नहीं, बल्कि वो आपकी कुवत लेते हैं। आप क्रिकेट मैच देखते हो, अपने घर पर देखोगे टीवी का बिल आऊगा कि नहीं, उसने आपकी कुवत ली है। पर वाहद दुनिया में यीशु मसीह सुपरस्टार है, आप उसे प्यार करोगे, वो अपनी कुवत दूसरों को देता है, वो अपनी कुवत दूसरों को देता है, आप उसकी कुवत में से लेते हो। हालेलुया, ये आप उसे प्यार करें, बस छोड़ दे दुनिया को, आप उसके करीब जाए। मैं फिर बता, दुनिया के जितने भी सुपरस्टार हैं वो आपकी कुवत लेते हैं। मैं यीशु मसीह को सुपरस्टार मानता हूं, मैंने देखा, मैं जितना उसके पास गया हूं वो आपको अपनी कुवत देता है, अपनी ताकत देता है कि तुम मेरे जैसे हो जाओ, आपको अपना जैसे वो बनाता है, जैसा वो खुद है आपको अपने जैसा वो बनाएगा। लिखा वो एक रोशन सितारे को देखकर चले, उन्होंने एक रोशन सितारा देखा और उसके नीचे, उसका मतलब सिर्फ क्या था, खुदा उनके दिमाग को, जो सितारों पर ईमान रखते थे, खुदा उनको बताना ये चाहता था, सुने बड़े ध्यान से, खुदा उनको ये बताना चाहता है कि तुम सितारों पर ईमान रखते हो, पर इस सितारे के पीछे चलो और देखो ये आसमान के सितारे किस पर ईमान रखते हैं। फिर सुनो खास बात भाई, सुनो, तुम सितारों पर ईमान रखते हो, सितारे के पीछे चलो और यह देखो कि यह सितारा किस पर ईमान रखता है। सितारा बोला भी नहीं, मुनादी भी नहीं की, और सितारा उनको यीशु मसीह के पास लेकर आया, सितारा उनको यीशु मसीह के पास, असल में खामोश मुनादी कर रहा था वो स्टार। मैंने ग्रुप में मैसेज किया था, अपने घरों पर स्टार लगाएं, क्या लगाएं, स्टार लगाएं। फिर सुने, सितारे ने बिना बोले, बिना कुछ कहे मुनादी कर दी कि तुसी मैनू मन दे, मैं सितारा चमकिया, पर अज मैं तानू उत्थे लैके जाना जिन्हों मैं मानना, जिन्हों सितारा उनको वहां लेकर आया कि तुसी सानू मन दे, असी जिन्हों मानने तुसी इन्हां कोल आ जाओ। ये बिबलिकली आपको मैं एक खुदा के काम करने का तरीका बता रहा हूं। कोई बंदा पानी को मानता है, खुदा ऐसा काम करेगा, खुदा पानी के वसीले उसको यीशु मसीह के पास लेकर आएगा। अगर कोई कपड़े को मानता है तो खुदा कपड़े के वसीला उसे यीशु मसीह के पास लेकर आएगा। अगर कोई बंदा कब्र को मानता है, खुदा कब्र के वसीला उसको यीशु मसीह के पास, यानी सारी दुनिया को, क्योंकि वो कहता है सब मेरे पास आओ। जमीन पर ना यीशु मसीह कोई मजहब बनाने आए हैं, ना वो किसी मजहब के प्रचार करते थे, ना वो किसी मजहब की मुनादी करते थे, वो इंसानों से प्यार करते थे कि मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा, मैं तुम्हें निजात दूंगा। मैं साथ वाले से कहो, जिंदगी किस लिए बनी है? आप समझते हैं दुखों मुसीबतों टेंशनों के लिए बनी है, मैं कहता हूं ऐसा नहीं है।
सिर्फ आपको खुदा से प्यार करना है, जिंदगी खुदा के जलाल के लिए बनी है। आपको अपनी आप मत सोचें दुनिया आपको क्या कहती है। अच्छा जो तैयार हो के बाहर निकलना है तो लोग सू गल कर देते अं की आने पता की आने हाँ जी साड़ मारी जाते हैं जे को असी कुछ पा ही लीए चंगा तो साड़ मारी जाते हैं तो जो खदा ही करो उदों भी कहो जड़ा सड़दा सड़े अह तो अपना रब मना असा तो अपना तो सादा सीख मत कोई मुश्किल काम नहीं है। आप करें खुदा से प्यार, करें खुदा से प्यार। मैंने कहा कि दुनिया के अंदर फिर खास गल आई है शराब पीण वाला डरदा किसे को अपने पहले पीने किसे को लेके पीने चल बाबा पीण तो बगैर तो क्रिसमस नहीं ना होंदा। अच्छा बुरा सिगरेट पीने वाला नहीं डरता किसी से, पाप करने वाला नहीं डरता, तो जिन्हों अगर किसी प्यार हो जाए तो डर कि अब इतने विह कर दे चंकी गल इसे चाहिए कुड़ी की आती मामा मत आओ इसके अंदर। सर जी दुनिया डरती नहीं है, सिगरेट पीने वाला नहीं डरता, पाप करने वाला नहीं डरता, मर्डर करने वाला नहीं डरता, तो आप यीशु से प्यार करते हैं आप क्यों डरते हैं, आप क्यों डरते हैं? बदी करने वाले एडे मीसने नहीं, वो नहीं डरते किसी को, गुनाह करने वाले दिलेरी के साथ पाप कर रहे हैं, आप नेकी करने वाला डर रहा है, दुआ करने वाला डरन डे है, तो रौला पाने वाला नहीं डरता। आप क्यों नहीं खुल के प्यार करते खुदा से? अच्छा दुआ कर दो ना खुदावन तेरा शुक्र हो, उन्होंने पता लग गया ना कोई नाली बैटरी लो गई यार तू दस दुआ कर तू लड़ाई तो सिगरेट पीने वाला उन्होंने पता लग जाए ना मैनू कमें। अच्छा वो अपना अंदाज होर चेंज करेगा तो दुआले लोग। अच्छा एक मैं एक बंद ने वेखा चंगा पड़ा लगा मैं वे कोल जा खलोता मैं कि मैंने उसे क्या क्या हुआ तुम्हें नहीं मैं दोबारा करो फिर से करो चेंज करो करो आप। सर जी एक टाइम आएगा तुम जिंदा कलीसिया मने जाओगे पाकिस्तान शहर के अंदर, ठीक है लोग मानेंगे कि जिंदा चर्च है। आप कुछ करें बस बॉडी को मूवमेंट दें। मैंने आपसे पहले कहा अगर आपको स्टार बनना है, बट साहब थैंक यू सुपर स्टार एक ब्लैक दुपट्टा दो मुझे साथ वाले इसको खास बात सुनो ब्लैक दुपट्टा दे दो किसी के पास भी हो छोटी बाजी के पास चले थैंक यू। इधर देखो सब जिंदगी क्या है, हम क्यों परेशान है, हमारी समझ में बातें क्यों नहीं आती। इधर देखें सब ये सामने मैंने रख दिया है और जब मैं खुदावंत की ओर बढ़ रहा हूं जब मैं खुदावंत की ओर जा रहा हूं तो मेरे सामने कोई मुसीबत आई है गहरा घड़ा आया है कोई प्रॉब्लम आई है कोई टेंशन आई है कोई डिप्रेशन आ गया आपके सामने और आप यहां खड़े हो गए। अब यहां से आप एक डिप्रेशन यहां पर है और एक डिप्रेशन यहां पर है आपको नजर आ रहा है एक डिप्रेशन यहां पर है आपको नजर आ रहा है ठीक है। अब लोगों की प्रॉब्लम पता क्या है लोग क्यों फंसे पड़े हैं वो क्यों नहीं समझते जो मुसीबत आपके सामने है आप उस पर काम नहीं कर रहे तुसी में पता कर देने टप के ना तू इत खिलो मैं अगली को क्या जी सिर पई है पहला उन्होंने सीधा करो यार आपके सामने। मैं फिर बताता हूं हमारी प्रॉब्लम क्या है चर्च में प्रेयर आई है आप प्रेयर नहीं कर रहे आप सोच में पड़े हुए हैं जो आपके सामने गड्ढा है उसको ठीक करो पहले उस पर काम करो। एक बंदा जेल के अंदर पकड़ा गया कहां पकड़ा गया अपनी मदर को बुलाता है उसका उसने बाहर के लिए अप्लाई किया था और उसको दोस्तों के चक्कर में जेल हो गई। अपनी मामा को बुला कहता है अम्मा वीजे का जरा पता करी कदों को तक आएगा ते अम्मा दी बाहर ते निकल जाके थे तेनू वीजे दी यानी जो आपके सामने गड्ढा है आप उसको पार नहीं कर रहे ओ जड़ा उत्थे खड्डा है ना पता नहीं की होएगा सवेरे साइंस का पेपर है ओदी टेंशन पई है तो जरा अज ना उन्हू छड़ कल मेरा साइंस का भी आ मैं हाँ अज कि मैथ तो मैं पहला अज तो दे के आना
कल दी कल। यीशु मसीह का ये फलसफा है, उसने कहा बस कल के लिए फिक्र, कल मैं हजारों जो हूं तो मैं कि समझा ही नहीं छेती की उन्होंने समझा दे ना जाके तो फलाने इंज मिली मिल तो लाँगा पर वह इंज सोचेगा मैं तू नबी है तू नबी है तेन कि अकल है वह इंज कर देगा मैं तेन पहले ही पता तेन आप खुद ही मैं फिर समझा रहा हूं ये सामने आपके गड्ढा है आपको इसे क्रॉस करके ही आगे जाना अगर आप यहां खुदावंद से मदद मांगो कि खुदावंद मेरी मदद कर मुझे यहां काम करना है अगर खुदावंद आपकी हेल्प करे और आप इस गड्ढे को पार कर जाओगे और आपको प्रैक्टिस हो जाएगी आपका ईमान बढ़ जाएगा कि मैं वो खड्डे जिन्हों मैं टप नहीं हस सकता उन्होंने खड्डियां रब मैं उन्होंने टोया खोबिया चो कढ लिया है आपको प्रैक्टिस हो जाएगी फिर आ गए जितने भी खड्डे आएंगे आप बासानी से उनको पुर करते जाएंगे कितनों को समझ आइए जो चीज आपके सामने है आप उस पर काम नहीं करते चर्च आपके सामने आपने चर्च में कुछ नहीं किया घर में जाकर खुदा मैं तफीक दे मैं तेरे घर टोर जावा अच्छा चलो उन्हें घर लै आंदा हूँ मैं तफीक दे मैं इतने हिला ना ये हमारी वो नुक्स है ये हमारी वो प्रॉब्लम है जिसकी वजह से आपकी जिंदगी की हजारों बरकतें रुकी रहती हैं जो आपके सामने है बस आप उस पर फोकस करें जो आपके सामने है उसको देखो बस वो मैंने क्या करना है आपके सामने चले मुझे बताएं अक्सर हम रोड पर जब चलते थे तो हमारे सामने एक रोटी का टुकड़ा पड़ा हो तो लोग फटाफट उन्होंने चुक के पता की कर देते हैं उसको उठा देते और रख देते नहीं रिजक नू थले अच्छा तुसी ओनू ना चुको पता नहीं हो रहा अगे किन्ने डिगे होने रह नहीं देने आप ऐसा तो नहीं सोचते आप उसी टाइम उसे उठाते हो जो चीज आपके सामने है आप उसको राइट करो अगर आप उसमें रॉन्ग हो तो आने वाले टाइम में कभी भी आप एक अच्छे स्टार नहीं बनेंगे आपकी रोशनी कभी भी अच्छी नहीं होगी आप अंधेरे में ही होंगे और कभी हमेशा मेरी बात याद रखें मैंने पहले फिर बता रहा हूं उसकी रोशनी इतनी थी कि वो उसके पीछे पीछे थे जब आपकी जिंदगी में रोशनी होगी जब आपकी जिंदगी में नूर होगा जब आपकी जिंदगी में खुदावंद होगा खुशियां आपके साय में खुद आएंगी खुशियां आपके साय में लोग आपके साय में खुद आएंगे आप बाइबल का ये फलसफा है इस फलसफे को समझाने के लिए हजारों दलीलें देनी पड़ती हैं यीशु मसीह कह कर गए थे उन्होंने कहा था कि पहले उसकी बादशाही की तलाश तो दुनिया का रफड़ तुहानू आप वो करें जो सामने आया आपके अंदर फास्टिंग आ रही है वो करें आपके अंदर प्रेयर आ रही है वो करें आपके सामने चर्च आया चर्च करें आपके सामने डांस आया करें आपके सामने तालियां आई हैं बजाएं आपके सामने प्रेयर आई है प्रेयर करें जो आपके सामने नहीं है जो आपके सामने नहीं है उसके बारे में मत सोचें हाँ आप सोच सकते हैं पर आप उसको लेकर परेशान मत हो कोई भी बंदा जिंदगी में अगर आपकी निगाह जिदी फिल्म बहुत ही हिट होंगी है सारे नु केड़ा हीरो पसंद आ सारे नु क्रिकेटर वह पसंद होंगे जड़ा की मारे सारे नु केड़ा हीरो पसंद है जिदी फिल्म हिट होवे तुसी दुनिया के जिन्हें भी स्टार ने चेक कर लो जिंदगी दे टाइम चे जिंदगी दे एक टाइम चो बड़े हिट होए ने उदू बाद फ्लाप हो गए उदू बाद भले हो तुसी उस यीशु नू मानते हो जिहड़ा अजल तो हिट है तो अज तक हिट ही हिट अज तक वह कदी भी फ्लाप नहीं होया कभी वेख्या जी यीशु मसीह फ्लाप हो गया जिस जिंदगी के अंदर यीशु मसीह ना की जिंदगी फ्लाप होइए जिस चर्च के अंदर यीशु मसीह कभी चर्च फ्लाप नहीं होएगा जिस बिजनेस के अंदर यीशु मसीह होएगा वह बिजनेस कभी फ्लाप नहीं होगा जिस मैरिज के अंदर यीशु मसीह होएगा वह मैरिज कभी फ्लाप नहीं होगी जिस फाइनेंस के अंदर यीशु मसीह होएगा वह फाइनेंस कभी फ्लाप नहीं होगा जिस रिलेशन के अंदर माँ पुत्रां के अंदर यीशु मसीह होवे वह रिलेशन कभी फ्लाप नहीं होगा प्यो पुत्र के अंदर यीशु मसीह होए कभी भी रिलेशन फ्लाप यीशु मसीह के साथ जितने लोग जुड़े हैं उनके काम कभी फ्लाप नहीं हुए कभी भी फ्लाप नहीं हुए क्योंकि उसकी जिंदगी शुरू से लेकर आखिर तक वैसी की वैसी है जैसा वो पहले था वैसा ही वो आज है किसी को सुपरस्टार समझना और अकल से समझना आप अंधेरे में बैठकर अंधेरा किसी को रोशनी नहीं देता आप कोई हिकमत नहीं समझ आ रही दुनिया के अंदर आप जिस यीशु मसीह को मानते हैं आप अगर उसकी सुनना शुरू कर देते हैं
आप ये मत देखें कि मेरी कमजोरियां कितनी हैं, आप ये मत देखें, साथ वाले इसको खाद बात सुनो, आप नई गाड़ी खरीदो उसके सारे सिस्टम अच्छे होते हैं, नई गाड़ी खरीदो उसके सारे सिस्टम अच्छे होते हैं, परफेक्ट, जब वो दुनिया के अंदर चलती है, रोडों के अंदर चलती है, ऊंचे नीचे रास्तों में, उसका सिस्टम खराब हो जाता है, उसका सिस्टम, उसको फिर जाना पड़ता है मैकेनिक के पास ताकि वो गाड़ी फिर से, हम हमारी ये जो बॉडी है, हमारी जिंदगी जो है खुदावंद की बनाई हुई है, किसकी बनाई हुई है, जब आप दुनिया में रहते हैं हमारी जिंदगी के सिस्टम खराब हो जाते हैं, हमारी जिंदगी के सिस्टम, आपको किसी भी टुटे भजे मैकेनिक को जाने की लोड़ नहीं, किसी के पास आपको जाने की जरूरत नहीं, अगर आप, मैं कहता हूं आपकी रोशनी होनी चाहिए, आपको जिंदगी में सुपरस्टार बनना, आप इंजीनियर हो, आप डॉक्टर हो, आपका बिजनेस सुपरस्टार होना चाहिए, आप एक सुपरस्टार डॉक्टर होने चाहिए, आप एक सुपरस्टार इंजीनियर, पर असी केड़े बने सुपरस्टार ड्रिंकर, केड़े अच्छू महल्ले च मशहूर है भाई एंडी पींदा है, की करदा है एंडी पींदा है, किसी की गुत महल्ले च मशहूर है भाई, वो तो गोती है, वह गुत वाला मुंडा जेड़ा, तू तो मत बच गई यार, आपको यसु मसीह एक ऐसा स्टार बनाना चाहते हैं जिसकी रोशनी दूर दूर तक फैले, कहां तक फैले, दूर दूर तक फैले, आप जाएं तो सही, उसको फॉलो तो करें, उसके करीब जाएं, फिर देखें खुशी शादमानी आपकी जिंदगी का कैसे हिस्सा बनती है। करंट अगर 12 वोल्टी जो है बंदा मरता तो नहीं, अगर वायर के अंदर करंट 12 वोल्टी जो नहीं मरता, कितने वोल्टी जो तो बंदा मर जाता, 190 200 के करीब हो तो बंदा मर जाता है, यानी उसके अंदर इतनी पावर होती है कि एक पल से बंदे को मार सकती है, साथ वाले को खास बात है, उसके अंदर इतनी पावर होती है, अगर 1000 वोल्टी जो हो तो बंदे की हड्डियां भी जला देगा, ऐसा ही है, अगर 1000 वोल्टी जो है तो, अगर एक बिजली के अंदर इतनी ताकत है, यह किसी इंसान ने बनाई है, किसी ऑफिसर ने बनाई है, किसी इंसान ने जिसको खुदा ने कोई रूह दी और उसने इस बिजली को, इस करंट को, इस रोशनी को बनाया है, अगर इसके अंदर इतनी करंट हो कि वो किसी बंदे को लग जाए, अगर 1000 वोल्टेज हुआ तो बंदा जल जाएगा, खाक बन जाएगा बंदा, ये इंसान की बनाई हुई बिजली है। मुझे बताएं यीशु मसीह की जात को आप क्या समझते हैं, उसकी जिंदगी को आप क्या समझते हैं, अगर आप उसे 1000% प्यार करो तो आप मुझे बताएं आपकी जिंदगी रोशन हो जाएगी या खाक हो जाएगी, आपकी जितने फीसद आप खुदा से प्यार करते हो उतने ही वोल्टेज आपके अंदर आते हैं, जिन्ना तुसी प्यार कर दे उन्ना ही तुसी बल दे, जिन्ना प्यार बढ़ाओगे उन्ना बहुता बढ़ोगे, जितना आप प्यार बढ़ाएंगे उतना ज्यादा आप, और दूसरों को बस ये एक प्रैक्टिस करें, दूसरों को बुरा कहना छोड़ दें, ये प्रैक्टिस करें, क्या करें, एक भी बंदा यहां ऐसा नहीं है दूसरों को बुरा नहीं कहता, बाइबल में लिखा है बस अपने आप को दूसरे को अपने से, आयत बोलें जरा, दूसरे को अपने से, इस हुक्म को फॉलो करें, बस इस सरमन को फॉलो करें और दूसरे को अच्छा कहना शुरू कर दें। मैनू पता है नशाई नू चंगा कहने दिल नहीं करता, जिहड़ा फराडी आए उन्हें चंगा कहने दिल, मैं ओदी गल नहीं, पर चंगे नू तो चंगा कहना चाहिए कि नहीं, खास बात तुहानू साथ वाले सिफ्ट, जदों तुसी पाप च हो तो लोकी ताड़ी बुराई तो डरते, जब आप पाप में होते हैं तो लोग आपकी बुराई से डरते हैं, लेकिन जब आप अच्छाई में बढ़ते हैं तो लोग आपकी अच्छाई से भी डरते हैं, आपको पता है लोग ताड़ी अच्छाई तो भी डरते हैं, क्योंकि जिन्ना तुसी अच्छा होते जाते हो तुहाडे नाल लोग जुड़ते जाते हैं, रिजक जुड़ता जाता, बरकत जुड़ती, आपकी अच्छाई से भी लोग डरते हैं, यह दुनिया किसी भी तरीके से आपके साथ नहीं चलती, आपको खुदावन अगर चलें, एक और खास बात सुने, मजूसी क्रिश्चियन थे या गैर कौम थे, मजूसी साथ वाले नाल दिन पूछो नहीं क्रिश्चियन सन या कौन सन, यहूदी हन, वो कौन थे, मजूसी क्रिश्चियन थे, यहूदी थे, कौन थे, सर जी वो गैर कौम थे, जादूगर थे, इल्मे फलकियात थे, उन्होंने जदों यसु दे कोल आए, मैं फिर कल वाले सरमन को थोड़ा सा जोड़, जब वो यसु मसीह के पास आए उन्होंने रसम की, क्या की, उन्होंने सोना पेश किया, किनू, पहला तारे उन्होंने गल्ला कर दी, साथ वाले इसको खास बात, मुठ्ठी बंद करो, जदों यसु मसीह उन्होंने नाल नहीं सी बोलता, जदों ना यसु मसीह नहीं हण मिले उदों उन्होंने तारा गल्ला करता ही, पर जिदण उन्होंने यसु मसीह नाल रसम की,
उन्हें सोना मुर लबान पेश किया, रसम हो गई, रिश्ता पक्का हो गया। उसी जगह पर पढ़ना, लूका में पढ़ना, मत्ती में पढ़ना, वहीं पर लिखा हुआ है जब उन्होंने खुदावंद को सजदा कर लिया तो ख्वाब में खुदा ने उनसे बातें करना शुरू कर दी कि बादशाह के पास नहीं जाना। जब उन्होंने रस्म कर ली, फिर सुने वो इतने इलम वाले थे, मैं फिर खास गल इन भुलना नहीं, लोगों को इलम बड़ा है, नॉलेज बड़ा है, यसु मसीह ना रिश्ता नहीं जोड़ते, की नहीं करते, बाकी दुनिया के सारे रिश्तों का पता है। मैं फिर बताता हूँ, वो नॉलेज वाले थे, इल्म वाले थे, उन्होंने आकर रिश्ता जोड़ा, सोना मोर, जब उन्होंने रस्म की उनका रिश्ता पक्का हुआ, तो पहले उनसे सितारा बातें कर रहा था, सितारा उनको लेकर आया, फिर खुदा ने उनसे बातें करना शुरू कर दी। जिद्दन तुसी यसु मसीह ना रस्मा करोगे फिर रब तुहाडे नाल गल्लां करेगा। आमीन। सुपर स्टार को फॉलो करें, किसको फॉलो करें? फ्लाप स्टार को फॉलो मत करें, जिदी फिल्म हिट ना हो फिल्म छो पर सही नहीं बनी, कोई बोर ही होवें बोर ही हो, तुसी यसु नू प्यार करो, जिंदगी कदी बोर नहीं होंगी, अज होर होएगी तो कल होर होएगी, अज होर होएगी तो कल। आप इस चर्च, आप अक्सर लोग कहते हैं एवरी संडे आप नया पैगाम कहाँ से सुना लेते हैं? मैं क्या, तुसी हरी मिर्च कितने लोग खाते हैं? सर जी उन्हें कट के उन्हें जमीन चो पट्टो, जमीन चो उन्हें पट्टो, कट के हांडी च सट्टो, जमीन खाली होए उस ही जमीन दे विच फिर बीज सट्टो, फिर हरिया मिर्चा देगी। सर जी तुसी यसु मसीह नाल प्यार करो, तुसी सरमन दिओ, फिर यसु मसीह दे कोल जाओ, अपना बीज सट्टो, फिर दोबारा उग के बाहर आएगा। आप जो अपनी मोहब्बत भी, अपनी मोहब्बत का बीज बोए खुदावंद के साथ, 10-15 मिनट अकेले प्यार की बातें करे खुदावंद के साथ, केड़ियां गल्लां? प्यार दियां गल्लां किंज करी दियां ने, मैनू दसण दी लोड़ है? उंज बड़ी जाच, फिल्मां ने सानू बहुत कुछ सिखा दिता है, खुदावंद दा शुक्र है। सानू दुनिया ना प्यार करना आया, रिश्तिया ना प्यार करना आया, फुफी ना प्यार करना आया, ताई ना प्यार करना आया, मुंडे ना प्यार करना आया, बीवी नू बंदे ना प्यार करना आया आया, गड्डिया ना प्यार करना आया, दौलत ना प्यार, पर रब ना प्यार करना। आओ थोड़ी देर होइए सारे, मातम जी भी नहीं करी दो, नी तेनू दुनिया ना प्यार आया है, तेनू रब ना प्यार क्यों नहीं आया, करें तरह आपको पता चल जाएगा कि इसमें क्या फीलिंग है। नहीं तू दुनिया नाल ही रोंदी रह गई है, तेनू रब अगे रोण क्यों नहीं आया, भाई पीछे से बोलो जरा, जिन्हू सही वैन पाने आते ने, नहीं तू ते ज्यूते जाने, लोगों का रोना भी पुठा है, नहीं असी ते दिन दिहाड़े ही लुटे गए, ओ मैं ख्या लुटे नहीं जाते, जेडे यसू को जाते ने भर के आते हैं। हाले लुइया हाले लुइया, आओ खड़े हो जाओ सब, चर्च खड़े हो जाओ, हालेलुया। हालेलुया। थैंक्स बोलो खुदावंत को, बोलो हम सुपरस्टार के फॉलोवर हैं। हालेलुया। प्रेयर करो, प्रेयर करो, वर्ड बोलो। हालेलुया। होली गोस तेरी फायर को इस स्वीट पर रिलीज करता हूं, रिलीज करता हूं ये स्वीट तेरे लोगों की लाइफ में, यस्सु नाम से तेरे लोगों की लाइफ स्वीट हो जाए, इन जीसस नेम, होली गोस तेरी फायर को रिलीज करते हैं, रिलीज करते हैं। खुदावंद तेरी खुशी, तेरी शादमानी तेरे लोगों की जिंदगी के अंदर, इस स्वीट के वसीला, आज इस मुकद्दस रस्म के वसीला, यसु मसीह के नाम से कायम कर दी जाए, यसु नाम से कायम कर दी जाए। खुदावन तेरे हजूर ये स्वीट मुबारक हो, ये स्वीट तेरे लोगों की खुशियां मुबारक हो, यीशु मसीह के नाम में बोलो, बोलो वर्ड बोलो, रिलीज करो फायर को, रिलीज करो, रिलीज करो इन जीसस नेम। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। जो मैरिज जोड़े उनकी जिंदगी मीठी होनी जा रही है इन जीसस नेम। जिनकी लड़ाई झगड़े हैं, जिनके हस्बैंड वापस नहीं, वो वापस आएंगे इन जीसस नेम। उनकी लाइफ स्वीट होने जा रही है यीशु मसीह के नाम में। हालेलुया। होली गोस तेरी फायर को रिलीज करते हैं, रिलीज इन जीसस नेम, रिलीज इन जीसस नेम। खुदावंद तेरी आग उतराए, तेरे मसा को, तेरी फायर को खुदावंद इस स्वीट
रिलीज करता हूँ यीशु मसीह के नाम में, रिलीज करता हूँ यीशु मसीह के नाम से। खुदावंद ये स्वीट ये सारा टाइम तेरे लोगों का यीशु नाम से मुबारक हो, यीशु मसीह के नाम से मुबारक हो। हालेलुया। अब आपने इसी तरह से खड़े रहना है, खड़े रहना है। आपको स्वीट दी जाएगी और आपने अपनी अपनी जगहों पर उसे लेकर खड़े रहना है। 5 मिनट में सबको बांट दी जाएगी, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, ठीक है? 5 मिनट में भाइयों की तरफ जितने भी खिदमत गुजार भाई हैं ये उनको स्वीट देंगे, वो सामने पड़ी हुई है, ठीक है? चम्मच वाले, चम्मच वाले, ठीक है? तो सिर्फ आप लोगों ने, ज्यादा टाइम नहीं आपको लगेगा, आपने उसको लेना है और खड़े रहना है। हम मिलकर खाएंगे, एक टाइम में एक ही वक्त में आपने ये स्वीट सेलिब्रेट करनी है। आमीन। कोई काला ना पड़े, हाथ से फड़ी हुई तो चल पोली जी चेक कर ला, मैं ऐसा कुछ मत करना। आमीन आमीन। चले जी, जो ये खादम खड़े हैं इनकी बेग, इन्हें दी बेग में थे आ जाए, इन्हें दी, वो भी इधर आ जाए, वो उस उसके पास चले जाए। बच्चों को आपने नहीं देनी, वहां से स्वीट उठानी है और बहनों के दरमियान बांटना शुरू कर दें। वो उस साइड पर चली जाए, वहां से स्वीट उठाएं और बहनों के दरमियान बांटना शुरू कर दें। भाई इस तरफ जाए, साथ कुछ टीम के बेटे भी आ जाए, स्पून भी आपको दिए जाएंगे साथ में। टीम के लड़के जो हैं कार्ड वाले, जिनके कार्ड बने हुए हैं, क्वायर की बेटियां हेल्प कर सकती हैं बुआ जी की, क्वायर की बेटियां जो हैं वो भी पीछे जाएं। बच्चियां नहीं देना, बच्चियां मैं अभी देना, ठीक है? तो साथ में स्पून भी देना है, एक एक स्पून देते जाएं, एक एक डिब्बा देते जाएं। हालेलुया। इधर आ जाएं बेगम आप भी, चले चले दो दो चार चार उठाकर चलते जाए। नूरो नूर अज नूरो नूर, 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 दाऊद वाला शहर हो गया, अज नूरो नूर, दाऊद वाला शहर हो गया। सानू यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू प्यार हो गया, यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू प्यार हो गया, यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया। अज नूरो नूर, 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 दाऊद वाला शहर हो गया, अज नूरो नूर, दाऊद वाला शहर हो गया। सानू यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू प्यार हो गया, यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू प्यार हो गया, यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया। अज खुशियां दे वेड़े विच पैर तर लो, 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 अज सपना नू दिलो तुसी माफ कर दो, अज सपना नू दिलो तुसी माफ कर दो, अज सपना नू दिलो तुसी माफ कर दो, अज सपना नू दिलो तुसी माफ कर दो। हुण खुशियां दा हर एक पैर हो गया, हुण खुशियां दा हर एक पैर हो गया, सानू यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू प्यार हो गया, यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू प्यार हो गया, यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू प्यार हो गया, यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया। अज नूरो नूर दाऊद वाला शहर हो गया, सानू यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया, प्यार हो गया, यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया, प्यार हो गया, यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया। यार
मुंह पर कर रहे हैं। आने वाला साल तुम्हारी जिंदगियों में इसी तरह से मीठा होगा। ऊपर करें, चलें जी अब गाएं। सानू प्यार हो गया यावे दे मुंडे नाल, प्यार हो गया सानू, प्यार हो गया यावे दे मुंडे नाल, प्यार हो गया, प्यार हो गया। तेनू बचना दे नाल हरावा, तेनू बचना दे नाल हरावा, तेनू बचना दे नाल हरावा गे। अब अपने हाथ से डिब्बी को ढक्कन खोलो, अच्छा दिन मिल के मना बोलो, नीचे रखो, मेरी तरफ देखें, डिब्बी का ढक्कन खोलें, इसको नीचे रखें, अब देखें, ऐसे करो और वर्ड बोलो, यीशु मसीह के नाम से हम ये मीठा लेते हैं। आमीन, सारे बोलो खुदा यीशु मसीह की हालेलुया। आज बड़ा दिन मिल के मनावांगे, आज बड़ा दिन मिल के मनावांगे। अब एक और काम करें, अपने हमसाये को खिलाओ, अपने हमसाये को, मेरी बेगम मेरा हमसाया है, बाजी को एक ही बड़ा होने ऐसे आ रहे ना लग जायो। आमीन आमीन, चले मिलकर इसे खाएं, फिर हम केक काटते हैं। चलें जी, आप वर्शिप करें, अपनी अपनी जगहों पर खड़े होकर एंजॉय करें खीर को। एक दूसरे को खिलाओ, एक दूसरे को पादरी हो जाओ, अपनी बेगम को खुआ के चलो, शाबाश शाबाश शाबाश, चलो भाई साहब मिसेज नु खुआ के चलो, मामा अपने बच्चियां नु खुआ, पुत्र अपने अम्मा नु खुआए, मुंडा अपने अब्बे नु खुआए, शेयर करें एक दूसरे से मोहब्बत, शेयर करें एक दूसरे से। खाएं खाएं, वो तो नहीं कुछ देती, दो एक मिनट रुक जाए, खा लो पहले खा लो। कोई ऐसा नूरो नूर, अज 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 नूरो नूर दाऊद वाला शहर हो गया, अज नूरो नूर दाऊद वाला शहर हो गया, सानू यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू प्यार हो गया यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू प्यार हो गया यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया। अज नूरो नूर, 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 अज नूरो नूर दाऊद वाला शहर हो गया, अज नूरो नूर दाऊद वाला शहर हो गया, सानू यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू प्यार हो गया यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू प्यार हो गया यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया। अज खुशियां दे वेड़े विच पैर तर लो, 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 अज सपना नू दिलों तुसी माफ कर दो, अज सपना नू दिलों तुसी माफ कर दो, अज सपना नू दिलों तुसी माफ कर दो, अज सपना नू दिलों तुसी माफ कर दो। हुण खुशियां दा हर एक पैर हो गया, सानू यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया, सानू प्यार हो गया यावे दे मुंडे।
नाल प्यार हो गया सानू प्यार हो गया यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया सानू प्यार हो गया यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया अज नूरो नूर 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 दाऊद वाला शहर हो गया अज नूरो नूर दाऊद वाला शहर हो गया सानू यसु नासरी नाल प्यार हो गया सानू यसु नासरी नाल प्यार हो गया सानू प्यार हो गया यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया जो खिदमत गुजार भाई हैं वो जहां कहीं भी खड़े हैं बैठे हैं वो यहां पर आ जाएं हाथ हिलाए सब ने खीर खा ली है अच्छा किन्या नु स्वीट पसंद आई है आए तालियां बजाएं खुदावंत के मीठे के लिए हालेलुया अज नूरो नूर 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 सियालकोट शहर हो गया अज नूरो नूर सियालकोट शहर हो गया सानू यावे दे मुंडे नाल प्यार सानू यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया सानू प्यार हो गया यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया सानू प्यार हो गया यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया सानू प्यार हो गया यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया अज नूर नूर लाल गिरिजा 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 हो गया ओ सानू यावे दे मुंडे सानू यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया यावे दे मुंडे नाल प्यार हो गया चलो हाथ रखो एक दूसरे पे कांधे पर कोई केक पे रखे चले जी प्यार ठहरो भाई ठहरो ठहरो आराम से बोलो हैप्पी बर्थडे जीसस हैप्पी बर्थडे जीसस Happy birthday, dear Jesus. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you. Chale. Tumma peh gaya. Tumma peh gaya. Tumma peh gaya. Tumma peh gaya. Oh, tumma peh gaya. Yesu aa gaya. Yesu aa gaya. Yesu aa gaya. Yesu aa gaya. बड़े रिदम के साथ हाथ उठाकर बोलें बड़े प्यार से सॉफ्ट सा बोलना
Happy birthday, Jesus. Happy birthday, Jesus. Happy birthday, dear Jesus. Happy birthday, Jesus. Happy birthday, Jesus. Aj nuro noor, aj nuro noor. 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 Aj nuro noor, lal girja ho gaya. Aj nuro noor, lal girja ho gaya. Sanu yave de mote nal pyar ho gaya. Sanu yave de mote nal pyar ho gaya. Pyar ho gaya. आखिरी आखिरी बार हाथ उठाएं और दिल से आखिरी बार गाना है फिर शुक्रगुजारी होगी इसके बाद आप लोगों ने चाय पीनी है आमीन हाथ उठाओ अज नूरो नूर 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 सियालकोट शहर हो गया अज नूरो नूर सियालकोट शहर हो गया